मछली और अक्ल एक स्कॉटिश ने किसी अमरीकी से पूछा कि तुम लोग इतने अक्लमंद क्यों होते हो कि पूरी दुनिया पर राज भी करते हो और दामन भी अलिफाजली का अलिफाजला अमरीकी ने मुस्कुरा कर जवाब दिया है कोई खास नुस्खा नहीं है बस हम एक खास किस्म की मछली खाते हैं होती तो बहुत छोटी सी है और जायका भी कुछ खास नहीं होता मगर काफी महंगी होती है इसको खाते ही अकल आ जाती है स्काटिश लोग यूं तो पूरी दुनिया में कंजूसी में भरपूर माने जाते हैं मगर अक्लमंद बन जाने की लालच ने इसको अपनी जेब हल्की करने पर मजबूर कर दिया फिर वो अमरीकी की मिन्नत समाज करने लगा कि जितना खर्चा होगा करूँगा बस एक बार मुझको वो मछली खुला दो अमरीकी ने तस्खा कर कहा अच्छा चलू मुझे एक हज़ार डॉलर दे दो और कल रात को मेरे घर आ जाओ मैं अपनी बीवी से वही मछली फ्राई करवा कर, कर तुमको खुला दूंगा क्योंकि इस मछली को फ्राई भी एक खास अंदाज में किया जाता है स्काटिश ने फौरी तौर पर अमरीकी को नकद एक हजार डॉलर अदा कर दिए और अगली रात का प्रोग्राम पक्का कर लिया अगले दिन स्काटिश खुशी खुशी बड़े एहतमाम से अमेरिकी के घर पहुंचा और बड़ी बेताबी से डाइनिंग टेबल पर बैठा तो किया देखता है कि एक बड़ी सी तबाह में एक उन्दिली के बराबर छोटी सी मछली बगैर किसी मसाले के फ्राई की हुई रखी है स्काटिश को मछली का साइज देख कर परेशानी तो हुई मगर मछली की बताई गयी तासीर के एहसास ने किसी बारे ख्याल को पैदा नहीं होने दिया और बड़े जौक शौक ऐसी इस मछली को खा लिया मछली खाने के बाद कुछ देर तो अक्ल आने के इंतजार में खामोश बैठा रहा फिर कुछ वक्त गुजरने के बाद अमरीकी से कहने लगा भाई इतनी छोटी सी बेजाय मछली आम से तेल में तली हुई कोई मसाला भी नहीं लगा तुमने मुझसे इसके एक हजार डॉलर वसूल कर लिए और मुझे तो कोई तब्दीली भी महसूस नहीं हो रही है कहीं तुमने मुझको बेवकूफ तो नहीं बनाया है अमरीकी जोर का कह मारकर हंसा और कहने लगा देखा मछली खाते ही तुम्हें अक्ल आने लगी